أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الفواحش ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون اللہ عز و جل نے ہمارے لیے کچھ فرائض مقرر کیے ہیں جن کو ضائع کرنا جائز نہیں کچھ حدود مقرر کی ہیں جن سے تجاوز کرنا اہل ایمان کو لائق نہیں کچھ واجبات کچھ چیزیں حرام کی ہیں ان اللہ کی حرام کردہ کو اپنے لیے حلال سمجھنا جائز نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں جس کو حرام کہا وہ حرام ہے جس کو حلال کہا وہ حلال ہے اور جس کے بارے میں مالک نے سکوت فرمایا اس میں عافیت ہے اللہ عز و جل بھولتا نہیں ہے تو اللہ سے اس کی عافیت کو قبول کرو مالک عز و جل ارشاد فرماتا ہے تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا یہ اللہ کی حدیں ہیں ان حدود کے قریب نہ آؤ یعنی ان کو نہ توڑو اللہ کے حکموں کی نافرمانی نہ کرو جن چیزوں کو مالک عز و جل نے حرام قرار دے دیا اس کا ارتکاب نہ کرو اور اگر اس سے بات نہیں آتے تو پھر اس پر وعید کیا ہے ارشاد باری تعالی ہے وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ جو اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کرتا ہے نافرمانی کرتا ہے وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ اس کی حدود کو توڑتا ہے ہلانگتا ہے يُدْخِلْهُ نَارًا ایسے مجرم کو اللہ عز و جل جہنم کے اندر ڈالیں گے آگ کے اندر ڈالیں گے خَالِدًا فِيهَا جو ہمیشہ اس آگ کے اندر رہے گا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ اور اس کے لیے رسوا کر دینے والا ذلیل کر دینے والا عذاب ہے
صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ، جن کاموں سے میں نے تمہیں منع کیا ہے ان سے رک جاؤ، وما امرتکم بہ، اور جن چیزوں کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے، فافعلوا منہ ما استطعتم، میرے جتنے حکم ہیں اپنی استطاعت کے مطابق ان حکموں کو بجا لاؤ، اور جن چیزوں سے میں نے تمہیں منع کر دیا ہے اس سے رک جاؤ۔ آج اگر کسی کو کہا جائے کہ یہ چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں، یہ جائز نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، تو کچھ لوگوں کی زبانوں سے یہ جملے سننے کو ملتے ہیں کہ تم نے تو ہر چیز کو یہ حرام قرار دے دیا، سگریٹ پیتا ہے تم کہتے ہو حرام ہے، نسوار کھاتا ہے تم کہتے ہو حرام ہے، بیڑی رکھتا ہے تم کہتے ہو حرام ہے، اللہ بڑا غفور رحیم ہے، یہ عام جملہ، بجائے اپنے گناہوں پر توبہ تائب ہونے کے، بجائے اپنے گناہوں کو دیکھ کر اللہ کا ڈر پیدا کرنے کے، جواب کیا ملتا ہے کہ اللہ بڑا غفور رحیم ہے، اللہ بڑا رحمان و رحیم ہے، اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ غفور رحیم ہے اس میں کوئی شک نہیں، اور یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اس نے حلال و حرام ہمارے سامنے واضح کر دیا ہے، کوئی چیز چھپی بھی نہیں۔ اللہ کے نبی نے آ کر قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے ہدایت کے راستے بیان کر دیے، یہ اللہ غفور ہے، یہ اللہ رحمان ہے، یہ اللہ رحیم ہے، جس نے اپنے بندوں کو جائز اور ناجائز، حلال اور حرام، ان باتوں کو خفیہ نہیں رہنے دیا۔ اب اگر اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایت کے باوجود ہم اس ہدایت کی راہ پر نہیں چلتے، تو پھر یاد رکھیے کہ اللہ کی پکڑ بڑی شدید ہے، ہم اللہ کے عاجز بندے ہیں، ہم نے اللہ کے حکم کو مان کر اپنے سروں کو جھکانا ہے، حلال و حرام کا اختیار کسی آدمی کے پاس نہیں ہے، یہ عرش والے اللہ نے اپنی شریعت میں بیان کر دیا ہے، مالک خود بیان فرماتا ہے، وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اللہ نے تمہارے لیے پاک چیزوں کو، طیب چیزوں کو، پاکیزہ چیزوں کو حلال کیا ہے، وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور اللہ نے خبیث چیزوں کو تمہارے لیے حرام کیا ہے۔ پاک چیزیں حلال ہیں، خبیث چیزیں حرام ہیں۔ ابو داؤد میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ حرم، مالک نے حرام کیا، بیع الخمر، شراب کی تجارت کو، والمیتتی والخنزیر والاسنام، مردار، خنزیر اور بتوں کی خرید و فروخت کو اللہ نے حرام قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ اذا حرم شیئا حرم ثمنه، جب اللہ کسی چیز کو حرام قرار دیتا ہے تو پھر اس کی مال کو، اس کے پرافٹ کو، اس کی قیمت کو بھی حرام قرار دیتا ہے۔ جب کوئی چیز حرام ہے، خنزیر حرام ہے تو اس کا تجارت کرنا وہ بھی حرام ہے، مردار حرام ہے تو اس کی تجارت بھی حرام ہے، بت فروشی، بتوں کی پوجا، یہ حرام ہے، اس کی تجارت بھی حرام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کو حرام قرار دیتا ہے تو اس کے پیسے کو بھی، اس کی تجارت کو بھی مالک حرام قرار دیتا ہے۔ آئیے اللہ عز و جل کے اس حکم پہ غور کیجئے جو مالک فرما رہا ہے، وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ، کہ تم بے حیائی کے قریب نہ جاؤ، جو ظاہر ہے جو خفیہ ہے، خفیہ اور ظاہر، ان دونوں طرح کی بے حیائیوں سے دور ہونے کا اللہ عز و جل نے ہمیں حکم دیا ہے۔ وہ کون سے اعمال ہیں، وہ کون سے کام ہیں جو بے حیائی کے کام ہیں، جس کی وجہ سے انسان راہ استقامت سے ہٹ کر ذلت کے راستے پر، گمراہی کے راستے پر چلتا ہے، فحاشی اور عریانیت کے وہ کون سے کام ہیں جن سے مالک نے ہمیں منع کیا؟ سب سے پہلے اللہ عز و جل نے اہل ایمان کو زنا کاری سے منع کیا، اور یہ زنا بہت بڑی فحاشی ہے، بہت بڑی بے حیائی کا کام ہے، کیونکہ شریعت کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ انسان کی عزت اور انسان کی نسل محفوظ رہے، اس کا سلسلہ نسب محفوظ رہے، اس کی عزت محفوظ رہے، اسی لیے زنا کی حرمت کا اعلان کرتے ہوئے مالک اس ارشاد پہ غور کیجئے، اللہ عز و جل فرماتا ہے، ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، یہ نہیں کہا کہ زنا نہ کرو، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، جو کام زنا کے لیے راہ ہموار کرتے ہیں ان کاموں سے ہی اللہ نے روک دیا، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا، یہ بے حیائی ہے، یہ برا راستہ ہے، یہ بے حیائی ہے، یہ فحاشی ہے، یہ برا راستہ ہے، تم اس کے قریب بھی نہ جاؤ۔ ایک نوجوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے زنا کرنے کی اجازت دیجیے۔ صحابہ کرام بڑے غصے سے اس شخص کو دیکھتے ہیں، اس نوجوان کو دیکھتے ہیں، بڑی انہیں غیرت آتی ہے، لیکن قربان جائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ سے پیارا معلم بھی اور کوئی نہیں ہے، آپ ہر فیلڈ میں کمال،
हर फील्ड के अंदर, हर मैदान के अंदर अल्लाह के नबी रोशनी का मीनारा है हमारे लिए। तालीम देने के लिए भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए बेहतरीन उस्वाए हसना। आप उसे करीब बुलाते हैं, कहते हैं क्या तू अपनी माँ के लिए जिना पसंद करता है? वो कहता है कुर्बान जाऊं आप कर, अल्लाह की कसम मैं अपनी माँ के लिए इसको पसंद नहीं करता। फरमाया लोग भी अपनी माँ के लिए पसंद नहीं करते। तू अपनी बेटी के लिए पसंद करता है? कहा अल्लाह की कसम आप पर कुर्बान जाऊं मैं अपनी बेटी के लिए जिना को पसंद नहीं करता। फरमाया लोग भी अपनी बेटियों के लिए पसंद नहीं करते। कहा तू अपनी बहन के लिए पसंद करता है? कहने लगा कुर्बान जाऊं आप पर अल्लाह की कसम मैं अपनी बहन के लिए पसंद नहीं करता। कहा क्या तू अपनी फूफी के लिए पसंद करता है? कहा कुर्बान जाऊं अल्लाह की कसम मैं उसके लिए पसंद नहीं करता। फरमाया लोग भी अपनी बहन, अपनी बेटी, अपनी फूफी, अपनी खाला, अपनी माँ के लिए इस अमल को पसंद नहीं करते। क्या मायना कि तू जिससे भी बदकारी करेगा वो किसी की माँ हो सकती है, वो किसी की बहन हो सकती है, वो किसी की बेटी हो सकती है, वो किसी की फूफी और खाला हो सकती है। जैसे तेरी गैरत गवारा नहीं करती, इस तरह लोगों की गैरत भी गवारा नहीं करती। अल्लाह के नबी ने उसके सीने पर हाथ रखा, फिर अल्लाह से दुआ की अल्लाह इसके सीने को पाक कर दे, इसकी शर्मगाह को महफूज कर दे। अब जब ये दाखिल हो रहा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत लेने के लिए, तो कहता है अल्लाह की कसम उस वक्त मुझे सबसे ज्यादा प्यारी चीज जिनाकारी थी, लेकिन जब अल्लाह के नबी की मजलिस से उठा मेरे नजदीक सबसे गंदी चीज जिना था। ये अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की तालीम है। इसीलिए शरीयत इस्लामिया में जितनी शदीद सजा शादी शुदा जानी की है कि अगर कोई शख्स शादी शुदा होने के बावजूद फिर जिना करता है तो उसको रजम किया जाता है, उसको उसको उस वक्त तक पत्थर मारे जाते हैं जब तक उसकी रूह परवाज नहीं कर जाती। जिस तरह उसके जिस्म का एक एक अंग इस जिना में लज्जत लेता है, इसी तरह उसकी सजा भी यह है कि उसके जिस्म का एक एक अंग इस गुनाह को, जिस जिस्म से उसने मजे लिए हैं उसके जिस्म का एक एक अंग इस सजा को भी बर्दाश्त करे। और अगर वो गैर शादी शुदा है तो फिर उसको 100 दुर्रे मारे जाएं, कोड़े मारे जाएं, जिसको एक मजमा देखे और फिर उसको एक साल के लिए उसके शहर से निकाल दिया जाए। ये दुनिया का अजाब है, ये दुनिया की सजा है। और बदकार मर्द और बदकार औरतों की आखरत की सजा क्या है, आखरत का अजाब क्या है? हदीस में आता है कि वो एक तनूर के अंदर है जो नीचे से कुशादा है और उसका मुंह तंग है, आग तेज होती है, वो ऊपर की तरफ बढ़ते हैं कि करीब है उस तंदूर से बाहर निकल जाए, फिर जब आग धीमी होती है तो वो ऊपर से वापस उस तंदूर की तह के अंदर आ जाते हैं। और अगर ये बदकारी, अगर ये फुहाशी, अगर ये बेहयाई जिना वाली इंसान को बुढ़ापे के अंदर लाहिक हो जाए तो इसकी सजा और ज्यादा बढ़ जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा वला युज़क्कीहिम वला यंज़ुरु इलैहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। तीन ऐसे बदनसीब इंसान हैं जिनकी तरफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल क़ियामत के दिन देखेगा भी नहीं, उनसे कलाम भी नहीं करेगा, उन्हें पाक भी नहीं करेगा। तीन किस्म के ऐसे बदनसीब, ऐसे बदबख्त इंसान हैं जिनसे अल्लाह ने क़ियामत के दिन ना कलाम करना है, ना उनकी तरफ नजर रहमत करनी है, ना उनको पाक उसके गुनाहों को माफ करके उन्हें पाक ना है। वो कौन है? तीन शेखुन जान, वो बूढ़ा जो जानी हो। जिना जवानी में हो गया ये भी गुनाह है, लेकिन जवान है, गलती कर बैठता है, मालिक अज़्ज़ा वजल इसको माफ कर देता है, ये तौबा कर लेता है। लेकिन अगर ये बदकारी वो बुढ़ापे के अंदर करता है तो फिर इसकी सजा ये है, अल्लाह इसकी तरफ नजर रहमत नहीं करेगा। शेखुन जानिन व मलिकुन कज़्ज़ाब, बादशाह होकर झूठ बोले, बूढ़ा होकर जिना करे, बादशाह होकर झूठ बोले, व आइलुन मुस्तकबिर, और फकीर होकर गरूर करे। तीन चीजें, बूढ़ा है लेकिन फिर भी जिनाकार है, बादशाह है फिर भी झूठ बोलता है। आम आदमी तो किसी से डर के झूठ बोल देता है, किसी लालच में आके झूठ बोल देता है, बादशाह को किसका डर है? बादशाह किससे, किसकी लालच में आएगा? वो तो खुद बादशाह है। लेकिन अगर बादशाह होके झूठ बोले, ये अल्लाह के नजदीक बदतरीन अज़ाब का मुस्तहिक है, इसको पाक नहीं किया जाएगा। और फिर फकीर होके तकब्बुर करे। आप आदमी, मालदार आदमी तकब्बुर करता है, एक फकीर है उसके पल्ले में भी कुछ नहीं, लेकिन फिर भी वो अकड़ता है, फिर भी तकब्बुर करता है। ये तीन ऐसे लोग हैं। इसी तरह बदतरीन कमाई जानिया की कमाई है, बदतरीन कमाई जानिया की कमाई है, जो अपनी शर्मगाह से कमाती है और आधी रात के वक्त हदीस के मुताबिक जब आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं, ये बदकार औरत जो अपनी शर्मगाह की कमाई खाती है, ये जानिया उस वक्त भी दुआ की कबूलियत से महरूम रहती है। जिस वक्त आम ऐलान होता है कोई मांगने वाला मांग ले, कोई सवाल करने वाला सवाल कर ले, कोई बीमारी से शिफा मांगता है वो मांग ले, तो तुम्हारा अल्लाह आसमाने दुनिया पे नजूल कर चुका है, जैसे उसकी शान को लायक है, इतना बड़ा ऐलान। लेकिन ये बदकार औरत
उस वक्त भी दुआ की कबूलियत से महरूम रहती है। जिना से बचाने के लिए मालिक अज़्ज़ा वजल ने पर्दे के अहकामात नाज़िल फरमाए, पर्दे को फर्ज करार दिया, औरत को घर के अंदर चार दीवारी में रहने का हुक्म दिया, मजबूरी के अलावा घर से बाहर ना निकले। ये सब चीजें, ये पर्दे के अहकामात, ये औरत का चादरों में ढपी रहना, औरतों का अपने घर की चार दीवारी के अंदर रहना, ये किस लिए? ताकि जिना का सद्देबाब हो सके, जिना के रास्ते के अंदर रुकावटें खड़ी की जा सके। लेकिन अफसोस, आज बाजारों के अंदर आपको चलती फिरती औरतें नजर आएंगी, टेलीविजन की स्क्रीन पे थकती हुई औरतें नजर आएंगी, शादी ब्याह के इज्तिमात के अंदर औरतों और मर्दों का मखलूत इज्तिमा होगा, डांस होगा, मेहंदी की रस्में होंगी, उबटन की रस्में होंगी, उन सब में औरतें बेपर्दा होकर बाहर निकलेंगी। हालांकि ये पर्दा जिना के रास्ते में एक बहुत बड़ी रुकावट है। इसी जिना से बचने के लिए इस्लाम निगाहों को नीचे रखने का हुक्म देता है। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह सबसे पहले कहने वाले और फिर हर सुनने वाले को की तौफीक अता फरमाए। ये आंखें झुकाने का हुक्म, ये आंखें पस्त रखने का हुक्म ही इसलिए है क्योंकि जब आंखें आती हैं, जब आंखें चार होती थी हैं, तो इसी आंखों के जरिए शैतान अपना वार करता है, किसी का चेहरा दिल में समाता है, फिर इंसान उसके इश्क में मुब्तला होता है, फिर बुराई के रास्ते पे चलता है। सबसे पहले बुराई का दरवाजा इन्हीं आंखों की वजह से खुलता है। इसलिए इस्लाम का हुक्म है कि अपनी आंखों को नीचा रखिए। लेकिन अजीब है वो लोग जिन्होंने फतवे ही जारी कर दिए, टेलीविजन पर आकर धड़ल्ले से ऐलान करते हैं चेहरे का पर्दा ही नहीं है। अरे जब चेहरे का पर्दा नहीं तो क्या पैरों का पर्दा है? इसी चेहरे से तो टकराव होता है, यही आंखें तो मिलती हैं, यही से तो मुस्कुराहटों का तबादला होता है, यही से तो बेहयाई और बदमाशी के रास्ते खुलते हैं। इस्लाम का हुक्म क्या है कि आप अपनी निगाहों को नीचे रखें, ना कि इसीलिए अल्लाह के नबी ने हजरत अली से कहा, अगर पहली तेरी नजर पड़ जाए तो अपनी नजर को दोबारा झुका लो, अगर दोबारा नजर डालोगे तो ये इसका तुमसे हिसाब लिया जाएगा। अचानक नजर पड़ जाए तो आंखें फेर लो, अगर चेहरे का पर्दा ही नहीं है तो आंखें नीचे रखने का क्या मतलब? इस्लाम ने गैर महरम औरत के साथ तन्हाई के अंदर बैठने को मना किया है ताकि जिना के रास्ते, बेहयाई के रास्ते, बदमाशी और बदकारी के रास्ते बंद हो जाए। कोई मर्द भी, कोई अहले ईमान किसी गैर औरत के साथ, गैर औरत से मुराद जिससे उसका निकाह हो सके, ना महरम औरत, जिससे भी उसका निकाह हो सके, उसके साथ खिलवत जायज नहीं, तन्हाई जायज नहीं। अल्लाह का नबी, अल्लाह का दीन, अल्लाह की शरीयत अहले ईमान को मना कर रही है तन्हाई में किसी के साथ ना बैठो। लेकिन हम क्या कहते हैं, अजी मौलवी साहब आप तो वैसे ही सख्ती करते हैं, भाभी तो माँ जैसी होती है ना, भाभी माँ वर्गी होंगी, भाभी को कड़ी शायद पर्दा है, भाभी से कोई पर्दा नहीं। देवर भाभी को लेकर सफर पे भी जा रहा है, ट्रेन के सफर भी हो रहे हैं, गाड़ियों के सफर भी हो रहे हैं, बाहर भी निकल रहे हैं, खाने पर एक ही टेबल पर बैठकर गप्पे भी हाँकी जा रही हैं, हंसी और मजाक भी है, टेलीफोन पे कह के भी दोनों के गूंजते हैं, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई बात नहीं। तन्हाई में बैठता है, भाई घर पे है नहीं, देवर जेठ आकर घर में बैठता है, दो दो घंटे चार चार घंटे अपनी भाभी से गप्पे मारता है। हालांकि ये भाभी और ये देवर कैसा रिश्ता है? रसूलुल्लाह सल्लम से जब सवाल किया गया क्या देवर से भी पर्दा है, आपने फरमाया देवर तो मौत है, मौत। शैतान जितनी जल्दी बेहयाई का दरवाजा, फुहाशी का दरवाजा इस देवर के जरिए और देवर और भाभी के दरमियान खोलता है, इतनी जल्दी वो गैर मर्द के साथ बदमाशी के सामान को आसान नहीं कर सकता। क्यों? कोई गैर आदमी घर में आएगा, घरवाली के साथ बाहर जाएगा, हर किसी को शक होगा ये फला फला के साथ क्यों जा रहा, और अगर भाभी देवर के साथ जा रही, अगर भाभी जो रखे। अशरफ अली थानवी साहब अपनी किताब अरवाहे सलासा के अंदर अपने एक पीर साहब का किस्सा लिखते हैं कि एक औरत अपनी नौजवान लड़की को लेकर आई और कहने लगी, हजरत मेरा सारा धंधा इसी छोकरी की कमाई पर है और ये काफी दिनों से बीमार है, अब गाहक नहीं आते, को अल्लाह अल्लाह कर दो मेरी छोकरी ठीक हो जाए, धंधा चलता रहे। तो पीर साहब ने उसको बाकायदा, थानवी साहब कहते हैं, या दुआ दी या तावीज दिया, मेरे हाल छोकरी बिल्कुल ठीक हो गई। अब वो औरत मिठाई का टोकरा लेकर हाजिर हुई कि जनाब बड़ी मेहरबानी, आपने हमें हमारी बेटी को तावीज दिया, इसको दुआ दी, इस पे दम किया, मेरी छोकरी बिल्कुल ठीक हो गई, गाहकों का आना जाना फिर शुरू हो गया, धंधा चल पड़ा, ये उसके लिए शुक्राने के तौर पर मैं आपके लिए मिठाई लेकर आई हूं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदतरीन कमाई जानिया की कमाई को करार दे रहे हैं। मौलवियों ने अपने अपने पेट पूजा के लिए, अपने पेट के धंधे को चलाने के लिए जानिया औरतों को भी अपनी किताबों में तावीजों के सर्टिफिकेट दिए हैं कि वो आ जाए तो तावीज दे दो, किसी का भला हो जाए तुम्हारा क्या जाता।
ये बदमाशी है, ये बेहयाई है, ये बेगैरती के दरवाजे खुलते हैं। आइए, आपका नहीं दिल मानता तो ये हमारे हाथ में तस्करा गौसिया गौस अली शाह कलंदर कादरी किताब है, इसका सफा नंबर 216 है। 216 पर इस बेहयाई के दरवाजे कैसे खोलते हैं, जरा सुनिए। कहा, एक रोज इरशाद हुआ, शाहजहानपुर में एक खान साहब थे। इनकी बीवी निहायत हसीना और जमीला थी। जब खान साहब सफर में होते तो वो बीवी खत पढ़ने पढ़ाने के लिए मौलवी साहब मोहल्ले की मस्जिद के इमाम साहब के पास जाती थी। चुनांचे एक बार वो नेक बख्त पर्दे के पीछे बैठी और इमाम साहब को लिखने, इमाम साहब उसके लिए खत लिख रहे, इतने में अचानक तेज हवा चली, पर्दा हटा। तो पर्दा हटते ही मौलवी साहब की नजर इस पर्दा नशीन से दो चार होगी, होश और हवास जाते रहे। इसके बाद औरत ने मजमून बताना शुरू किया, मौलवी साहब तो उसके इश्क में गर्विदा हो गए थे, वो लिखना ही भूल गए। आखिर वो औरत समझ गई कि ये हुसन के सूरज की ताब नहीं ला सका और इश्क में मुबतला हो गया। उसको छोड़ के वापस आ गई, अपनी कनीज को इशारा किया कि मौलवी साहब को पकड़ो और मस्जिद में पहुंचा दो। कनीज इनको मस्जिद में छोड़ आई, लेकिन उस मौलवी का आराम, वजीफा, हर चीज खत्म हो गई। आखिरकार राज भी फाश हो गया कि ये मौलवी साहब खान साहब की बीवी का आशिक हो चुका है। मौलवी साहब का अहवाल सुना खान साहब ने तो उन्हें बहुत अफसोस हुआ। एक रोज अपनी बीवी से कहा, तुम अच्छा लिबास पहनो, उम्दा जेवर पहनकर आरास्ता हो जाओ, मौलवी साहब की आज दावत है। असर के वक्त इस दीवाने मौलवी को अपने घर में बुलाया, इनके सामने खाना रखा। मौलवी साहब को तो वही एक ही बात याद थी जो लड़की ने पहले दिन कहा था, क्या लिखूं, तो बोलते थे क्या लिखूं। इस वक्त खान ने अपनी बीवी से कहा, पर्दे से बाहर आ जाओ। तो जूं ही वो पर्दे से बाहर हुई, दोनों का आमना सामना हुआ, निगाहें चार हुई तो दोनों बगलगीर हुए और वहीं पे फौत हो गए। ये बदमाशी के जरिए, ये बेहयाई के तरीके मौलवियों ने अपनी किताबों में लिखा और इसको पीरों का एक बड़ा अजीम, ये इश्क जो है ये मजाजी इश्क खुदा के इश्क का एक रास्ता और एक जरिया है। अरे इस्लाम के अंदर शरीयत मुहम्मदिया के अंदर इस बीमारी का ये इलाज है कि कोई किसी की बीवी पर आशिक हो जाए तो अपनी बीवी उसको पकड़ा दे। इस्लाम ने तो इस तमाम तरह की बेहयाई और बदकारी के दरवाजों को बंद करने का हुक्म दिया है, जिसको मौलवियों ने कभी तावीज गंडों के लिए खोल लिया और कभी किस तरह खोलते हैं। कहते हैं, एक फकीर जिसका दिल जला हुआ था किसी शहर में वारिद हुआ। नान भाई की दुकान पर जो बादशाही महल के करीब थी, रोटी खरीदने गया। अचानक शहजादी वहां से गुजरी, फकीर की उस पर नजर पड़ी। शहजादी बड़ी खुशी में थी, वो अंगूठा दिखाकर निकल गई। फकीर बेचारा उसको दिल दे बैठा और फिर जब होश आया तो क्या देखता है कि महल के नीचे बैठा है, रो रहा है और उसके इश्क में गिरफ्तार है। अचानक बादशाह के कानों तक ये बात पहुंची तो फिर बादशाह ने मशवरा दिया कि इसको कत्ल करवा दो। शहजादी ने जब ये सुना तो रात को जाकर अपने आशिक ज़ार को बुलाया और फिर उसके साथ गले मिली और दोनों के दोनों मर गए, वहीं पर खत्म हो गए। ये मौलवियों ने अपनी किताबों में इश्क माशूकी के ये जुमले, इश्क माशूकी के ये किस्से, औरतों के साथ बेहयाई और बेगैरती के ये किस्से, जिनाकारी के लिए तावीज के ये धंधे, अपने सिलसिले को चलाने के लिए इसको जायज करार देकर लिखा। हकीकत के अंदर मोहम्मद करीम अलैहि सलातु व सलाम की शरीयत के अंदर ये जिनाकारी है, ये बदकारी है, ये बेहयाई है। एक औरत और मर्द का तन्हाई में बैठना अल्लाह की शरीयत हराम करार देती है। औरत का बेपर्दा होके बाजारों में घूमना बेहयाई करार देती है। ये मौलवी के पीर के उरस पे आए तब भी बेहयाई है, ये हजरत को सलाम करने के लिए आए तब भी बेहयाई है। शरीयत के इन हुक्मों को आज आपके और हमारे मुल्कों की गलियों के अंदर कैसे तोड़ा जाता है। एक पर्देदार औरत आती है, पीर बाबा को सलाम करने के लिए आती है, उसका चेहरा पर्दे में छुपा हुआ, पीर से पहले मुरीद बोलता है, बीबी तू हजरत से पर्दा करती है, तू शाह साहब से पर्दा करती है, तू पीर साहब से पर्दा करती है। वो कहती, हाँ मैं पर्देदार खातून हूँ। कहता है, तुझे बेवकूफ समझ नहीं आती, अगर आज अपना चेहरा पीर साहब से छुपाएगी, बाबा जी से छुपाएगी, हजरत जी से छुपाएगी, ये पीर कयामत के दिन तुझे कैसे देखेगा, कैसे पहचानेगा, कैसे सिफारिश करेगा। लिहाजा पीरों से कोई पर्दा नहीं है, सैयदों से कोई पर्दा नहीं है, मखदूमों से कोई पर्दा नहीं है, गद्दी नशीनों से कोई पर्दा नहीं है। वो पर्देदार औरत अपने चेहरे को नंगा कर लेती है, पीर इसके चेहरे को देखता है, कभी इसके इश्क में मुबतला होता है। आपने कितने ही बार वो अखबार पढ़े होंगे, पीर साहब एक हफ्ते के लिए घर में नजूल करते हैं, एक हफ्ता मुर्गा खाते हैं, बोटियां उड़ाते हैं और नजराने लेकर जब जाते हैं तो जाते हुए जो पसंद आती है उसको भी भगा कर ले जाते हैं और सुबह अखबार के अंदर सुर्खी लग जाती है, पीर साहब जाली थे, पीर साहब दो नंबर थे, जाली थे, असली नहीं थे। अरे जो
जो गैरों की बच्चियों के साथ तन्हाइयों में बैठे, जो लोगों की बच्चियों को नाव रातें कटवाने के वजीफे बताए, अपनी कब्रों पर बुलाने के वजीफे बताए, तावीज गंडे के लिए तन्हाई में मुलाकातों के वजीफे बताए, अल्लाह की कसम ये मोहम्मद करीम की सुन्नत पे नहीं है, ये मोहम्मद करीम के मजहब पे नहीं है, ये बेहयाई के रास्ते हैं, ये बेगैरती के रास्ते हैं, ये बदमाशी के रास्ते हैं, ये फहाशत और अयानियत के रास्ते हैं। इस्लाम इसको कैसे रोक रहा है? औरत बेपर्दा होकर घर से ना निकले, औरत ना महरम के साथ तन्हाई के अंदर ना बैठे। इसी तरह जिस तरह अल्लाह ने जिना को बंद करके फहाशी के एक बाप को बंद किया है, इसी तरह कौम लूत के अमल को, लवातत को भी अल्लाह ने हराम किया है। कौम लूत का सबसे नुमाया जुर्म यह था कि वो लोग लड़कियों की बजाय, बीवियों की बजाय, औरतों की बजाय अपनी ख्वाहिश मर्दों से पूरी करते थे। मालिक अज़्ज़ा वजल फरमाता है, वलूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही इन्नकुम लतातून अल-फ़ाहिशता मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिन अल-आलमीन अइन्नकुम लतातून अर-रिजाल वतक़्तऊन अस-सबील वतातून फी नादीकुम अल-मुनकर। लूत अलैहि सलाम का भी जिक्र करो, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा, तुम इस बदकारी पर आते इतराते हो जैसे जिसे तुमसे पहले दुनिया भर के अंदर किसी ने नहीं किया, तुम मर्दों के पास आते हो और तख़लीक़ के रास्ते को बंद करते हो, आम मजलिसों के अंदर तुम बेहयाई का काम करते हो। ये जुर्म कौम लूत का जुर्म था। इसका आगाज कौम लूत से हुआ कि वो अपनी ख्वाहिश उन लड़कों से पूरी करते थे जिनके चेहरे पे दाढ़ी नहीं होती थी, अमर्द लड़के होते थे, उनके साथ अपना मामला जिस्मानी जिंसी पूरा करते थे। अल्लाह की पैदा करदा औरतें अपनी बीवियों को छोड़ देते थे। इस जुर्म की वो संगीनी की वजह से अल्लाह ने इस कौम को चार ऐसी इकट्ठी सजाएं दी जो चार सजाएं इससे पहले किसी कौम पर एक लख्त नाजिल नहीं हुई, इकट्ठी नाजिल नहीं हुई, एक ही कौम पे ये चारों जमा नहीं हुई। और वो क्या है? अल्लाह ने इनकी आंखों को मिटा दिया, इनकी बस्ती को बुलंद किया। हदीस के लफ्ज है, आसमान के फरिश्तों ने उनकी बस्ती के जानवरों की आवाजों को सुना, फिर इनकी बस्ती को उलट दिया, इन पे नोकदार सख्त पत्थर बरसा दिए, इन पर चीख का अजाब नाजिल किया। वो कौम जो बेहयाई के इस रास्ते पे चली, जिसने औरतों को छोड़कर अपनी ख्वाहिशात को मर्दों में पूरा करना चाहा, शरीयत इस्लामिया के अंदर भी इस जुर्म की सजा क्या है कि फाइल और मफ़ऊल, लूती अमल करने वाला, फाइल और मफ़ऊल, इन दोनों को इस्लाम के अंदर कत्ल करने का हुक्म है जब वो दोनों अपनी रवामंदी के साथ ये जुर्म कर रहे हो। इब्ने अब्बास से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन वजदतुमूहु यअमलु अमलु क़ौमि लूत फ़क़्तुलुल फ़ाइला वल मफ़ऊल बिही। मुस्नद अहमद के अंदर ये रिवायत है, जब तुम किसी को देखो वो कौम लूत का अमल कर रहा हो तो फाइल और मफ़ऊल इन दोनों को कत्ल कर डालो। मगर अफसोस, आज ये बेगैरती, आज ये बेहयाई, आज ये खबासत, इसको भी कानूनी शक्ल दी जा रही है। हम जिस परस्ती के यूरोप के अंदर कानून मंजूर हो रहे हैं, जिस गुनाह की वजह से उस बस्ती वालों को उठाया गया, उनको पलटा गया, उन पे पत्थर बरसाए गए, उनकी आंखों को खत्म कर दिया गया, चीख का अजाब उन पे नाजिल हुआ, आज बाकायदा कानूनी तौर पे गाय मैरिज को कानून बनाकर उनको जायज करार दिया जा रहा, मर्द की मर्द से शादी, औरत की औरत। हम जिस परस्ती, एक आजादी है, हक है, इसको जो भी इस्तेमाल करना चाहे। अल्लाह की शरीयत में ये हरामकारी है, अल्लाह की शरीयत में ये बदमाशी है, ये बेहयाई है। और इस वक्त इस दुनिया में बीमारियों का जो अजाब अल्लाह की तरफ से कभी एड्स की शक्ल में, कभी किसी और बीमारी की शक्ल में नादिल हो रहा, वो अल्लाह की इसी शरीयत के साथ मुकाबला करने की वजह से नादिल हुआ। यहां ये धंधा, ये लड़कों के साथ बदकारी का धंधा, ये भी सूफिया के यहाँ, पीर परस्तों के यहाँ, इश्क मशूकी के बड़ी बड़ी कहानियां इसके अंदर भी छपी हैं। ये इसी किताब के अंदर तज़किरा गौसिया के अंदर भी एक पीर का किस्सा है कि वो एक लड़के पे आशिक हो गया, और हजरत हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी की किताब अरवाह सरासा के अंदर भी उनके पीरों के ये किस्से हैं कि वो कभी किसी लड़के पे आशिक हुए, कभी किसी लड़के पे आशिक हुए। ये वो अमल जिसको आज इश्क मजाजी कहा जाए, हम जिस परस्ती कहा जाए, इस्लाम के अंदर ये बदतरीन अमल है, ये बेहयाई है, ये फहाशी है, ये बेगैरती है, इसके फाइल और मफूल को कत्ल करने का हुक्म है। इसी तरह जिन चीजों से शरीयत मना करती है, इस्लाम मना करता है, जो बेहयाई के दरवाजे खोलती है, जो फहाशी के दरवाजे खोलती है, कि किसी शरी उजर के बगैर बीवी को अगर खामिन अपने बिस्तर पे बुलाता है तो खामिन को बुलान, खामिन जब बीवी को बुलाए, बीवी के लिए जायज नहीं है, शरी उजर के बगैर वो अपने खामिन की बात को ना माने और उसकी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए बिस्तर पर ना आए। अबू हुरैरा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा दअ रजुल, जब आदमी पुकारे इमरातहु, अपनी बीवी को, इला फिराशिही, अपने बिस्तर के ऊपर, फाबत फबात गज़बान, वो इनकार कर दे, खामिन नाराजगी की हालत में रात गुजारे, लानत हल मलाइकतु हत्ता तुस्बह, तो अल्लाह के फरिश्ते ऐसी बीवी पर लानत बरसाते हैं यहां तक कि सुबह हो जाए। खामिन अपनी बीवी को बुलाता है अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए, बीवी नहीं आती, इनकार कर देती है। अगर उसके इनकार की शरई वजह नहीं है, वो मेंसिस के अंदर नहीं है,
शरीयत उसको इजाजत नहीं देती, वो फिर भी नहीं आती, तो फिर अल्लाह के फरिश्ते सुबह होने तक ऐसी औरत पे लानत बरसाते हैं। हमारे यहां अल्लाह रहम फरमाए, मियां और बीवी का इख्तलाफ हो जाए, झगड़ा हो जाए, तो अक्सर बीवियां खामिदों को सजा देने के लिए इस हक से महरूम रखती हैं, खामिदों को सजा देने के लिए कि ठीक है मेरी इससे नाराजगी है, अब ये बुला रहा है, इसकी सजा ये है, इसको अपने करीब ना आने दो। आप अपनी ध्यान में इसको सजा दे रही हो और आप कितनी बड़ी सजा अपने ऊपर ले रही हो कि अल्लाह के फरिश्ते लानत बरसाते हैं, सारी रात अल्लाह के फरिश्ते लानत बरसाते हैं, यहां तक कि सुबह हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान है, जब शोहर अपनी बीवी को बिस्तर की तरफ दावत दे तो बीवी को चाहिए वो फौरन दावत कबूल कर ले, अगरचे वो ऊंट के कजावे के ऊपर ही क्यों ना बैठी हो, वो सफर के लिए तैयार है, ऊंट के ऊपर सवारी कर रही है, अगर खामिद उसको बुलाता है तो उस हाल के अंदर भी वो अपने उस काम को छोड़कर आए और खामिद का हक अदा करे। औरत का अपने शोहर से बगैर किसी शरई सबब के तलाक मांगना, यह भी बेहयाई का दरवाजा खोलता है। औरत का खामिन के बिस्तर पे ना आना बेहयाई का दरवाजा कैसे खोलता है कि वो किसी और की तरफ मुतवज्जा हो सकता है, वो हरामकारी की तरफ जा सकता है, वो किसी और के अंदर मुलव्वस हो सकता है, जब वो बुलाए और बीवी ना आए ये इस्लाम उसको इजाजत नहीं देता। इसी तरह औरत बगैर सबब के, बगैर शरई सबब के अपने खामिन से बात बात पे तलाक मांगे तो ये इस्लाम के अंदर जायज नहीं है। बाज दफा औरतें बड़े खतीर जुमले बोल के तलाक मांगती है, एक तो वैसे हुआ ना नाराज होगी, दे मुझे तलाक कर मुझे फारिग, और अगला खामिन वो सोचता है कि मेरे बच्चे हैं, घर का सिस्टम सारा खराब हो जाएगा, बच्चे बर्बाद हो जाएंगे, वो सब्र करता है इसके जुमलों पे सब्र करता है, तो ये औरत इश्त लाने के लिए कहती अगर मर्द हो तो दो तलाक है बंदे दा पुत्र ते कर फारिग पेज मैनू कर। अब ये इसके जज्बात को आग लगा रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुस्नद अहमद की रिवायत है, जो औरत बगैर शरई सबब के अपने खामिन से तलाक मांगे इस पर जन्नत की खुशबू हराम हो जाती है। ये आम रूटीन के काम है, ये आम रूटीन की बातें हैं, घरों के अंदर हुई लड़ाई और तलाक के सिलसिले शुरू हो गए, दे तलाक कर फारिग, भेज मुझे, है मर्द तो कर फारिग, तेरे अंदर ताकत है तो कर फारिग, इंसान का बच्चा है तो कर फारिग। अब वो उसको तेज दिला रही है, उसके जज्बात को आग लगा रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐसी औरत जन्नत की खुशबू नहीं पाएगी। हाँ शरई उजर हो तो फिर खामी से तलाक ली जाए। शरई उजर क्या है? शरई उजर ये नहीं है कि आज आपने लिस्ट बनाकर दी, 10 चीजें बाजार से मंगवाई, 5 आ गई 5 नहीं आई, गुस्सा आया और तलाक की डिमांड कर दी। शरी उजर यह है कि अगर खाविंद नमाज नहीं पढ़ता, खाविंद नमाज नहीं पढ़ता, बीवी नमाज पढ़ती है, बीवी मुसलमान है, खाविंद मुसलमान नहीं है, इस काफिर के निकाह में रहना बीवी के लिए जायज। खाविंद शिर करता है, शिर करवाता है, शिर के लिए दावत देता है, शिर की अमाल करता है, उसको प्यार और मोहब्बत से समझाइए, कायल कीजिए, अगर वो अल्लाह की तौहीद पे आ जाए तो ठीक है, अगर वो नमाजी बन जाए तो ठीक है, और अगर वो शिरकिया अकायद के ऊपर कायम रहता है, शिरकिया मामलात पे कायम रहता है, बेनमाजी पे कायम रहता है, नमाज की तरतीब अपनी जिंदगी में नहीं लेकर आता, तो ऐसे खाविंद से तलाक लेके अलहदा हो जाइए, अब इसके निकाह में रहना जायज नहीं। या किसी का खाविंद हेरोइन पीने लग जाता है, नशे का इस्तेमाल करता है, उसके अंदर ऐसी खराबी है जो शरीयत के अंदर बहुत बड़े आदाब की जिस पे वईद है, तो उसको समझाइए, अगर वो कायल हो जाए तो ठीक है, और अगर वो कायल नहीं होता, तौबा तायब नहीं होता, तो फिर बीवी को हक है कि ऐसे खामी से तलाक ले ले। इसी तरह शरीयत इस्लामिया हैज के दौरान, मेंसिस के दौरान बीवी से जिमा करने को मना करार देती है, या उसकी दुबर के अंदर जिमा करने को मना करती है। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, तिर्मिज़ी में रिवायत है, मन अता हाइदन, जो अपनी बीवी से जिमा करे इस कैफियत में कि बीवी हायदा हो, मेंसिस के याम में हो, या फिर उसके अपनी बीवी के साथ जिमा करे, फी दुबुरी है, उसकी दुबर के अंदर, उसकी पुश्त के अंदर, औ अता काहिनन, या किसी काहिन के पास आए, मेंसिस में बीवी से जिमा करें, या उसकी दुबर के अंदर जिमा करें, या किसी काहिन नजूमी के पास जाए, फकद कफर बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इसका गुनाह कैसा है कि जो अपनी बीवी के साथ मेंसिस के दौरान जिमा करता है, या उसके साथ पुश्त में जिमा करता है, या फिर किसी काहिन से आकर अपने कोई मामलात हाथ दिखाता है, लाइनें दिखाता है, उससे कुछ सवाल करता है, तो फिर ऐसे बंदे की सजा यह है कि उसने मुहम्मद अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा शरीयत का इनकार कर दिया। ये छोटा जुर्म नहीं है, ये बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है, अल्लाह हमें शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। मुस्नद अहमद में है, रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, मलऊन मन अता इमरातन फी दुबुरिहा, मलऊन है वो बंदा, उस पर अल्लाह की लानत है, लानती है वो इंसान जो अपनी बीवी की पुश्त में आकर, दुबर में आकर जिमा करता।
इसी तरह गैर महरम औरत के साथ खिलवत नशीनी से इस्लाम ने मना किया। शैतान औरत मर्द को इसी रास्ते से फितने के अंदर डालता है और हराम काम करवाना करवाता है और वो इस काम में बड़ा हरीस है। कुरान हकीम हमें खबरदार करता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान व मन यत्तबि खुतुवातिश शैतान फइन्नहु यअमुरु बिल फहशाई वल मुनकर। ए लोगो, शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो, शैतान की बातें ना मानो, शैतान की पैरवी ना करो। क्यों? शैतान बेहयाई और बुराई का हुक्म देता है। शैतान आदम के बेटे के अंदर, आदम के बेटे के जिस्म के अंदर इस तरह चलता है जिस तरह खून चलता है, और शैतान के बेहयाई में डालने वाले रास्तों में से एक रास्ता अजनबी औरत के साथ खिलवत इख्तियार करना है, जिसको इस्लाम मना कर रहा है। जिना के इस रास्ते को, बेहयाई और बदकारी के इस रास्ते को इस्लाम, इसके दरमियान में रुकावटें खड़ी करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان। जो बंदा किसी औरत के साथ खिलवत इख्तियार करता है, तन्हाई में जाकर उससे मिलता है, दो औरत, मर्द और औरत दो इकट्ठे होते हैं, तो इनका तीसरा कौन है? शैतान। इन तीनों दोनों के दरमियान आग लगाने के लिए शैतान वहां पर खुद पहुंच जाता है। अब्दुल्लाह इब्ने उमर से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज के बाद कोई शख्स किसी ऐसी औरत के पास ना आए जिसका शोहर घर में ना हो, इल्ला ये कि इसके साथ एक या दो आदमी हो। औरत के लिए कतई जायज नहीं वो गाड़ी के अंदर, वो कमरे के अंदर, किसी जगह पर, या कपड़े वाली दुकान के अंदर वो किसी गैर महरम आदमी के साथ तन्हाई में बैठे। हमारे यहां इसकी कितनी शक्लें आम हो चुकी हैं। किस तरह औरत घर से निकलती है शॉपिंग करने के लिए, एक तो अपने घर से निकली तन्हाई में, शैतान उसके पीछे चल पड़ा। अब उसने चादर की भी है, मुंह छुपाया हुआ है, जूं ही कपड़े वाले की दुकान में दाखिल होती है, दुकानदार उसके एक तार के ऊपर पर्दा लटका हुआ पर्दा खींच देता है, ये औरत पर्दे के पीछे है। दुकानदार इधर से जाके पीछे बैठ जाता है, वो अपने चेहरे को नंगा कर लेती है और ये वहां बैठ के अपने सूट खरीदने के लिए डीलिंग करती है। ये कितने का है? 500 का। पहले तो मैं 400 का ले गई थी, अब क्यों 500 का है? अजी महंगाई हो गई। वो डीलिंग कर रही है, मुस्कुराहटें आपस में तब्दील हो रही हैं, बातें हो रही हैं, और करते कराते वो 400 का जो सूट है वो 350-450 का ले आती है और लाके अपने खामिंद के मुंह पे मारती है, पिछली बारी तू 500 का ले आए सी, देख मैं 450 का ले आई है, 125 रुपया बचाया तेरा। लेकिन बेगैरती के इस कैफियत को नहीं समझती कि इस 125 रुपए के पीछे तूने अपना चेहरा एक गैर मर्द को दिखाया है, तू तन्हाई के अंदर उसके साथ बैठी है, तूने उसके साथ लोच के अंदर गुफ्तगू की है, नरम जुबान में गुफ्तगू की है। इस बेगैरती में अगर सारा माल भी खत्म हो जाए तब भी ये बेगैरती उससे बहुत बड़ी है। औरत का तन्हाई के अंदर गैर मर्द के साथ बैठना ये फैशन है, हमारे घरों का फैशन बन चुका है। अल्लाह हमारे घरों को शैतानी हमलों से बचाए। जवान लड़की मैट्रिक में है, एफए में है, बीए में है, उसका ट्यूटर बाहर से चलकर आता है और उस लड़की को घर में आकर इंग्लिश की ट्यूशन, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की बैठ के पढ़ाता है। जिस कमरे में वो ट्यूटर और वो जवान बच्ची बैठी है, माँ बाप बाहर लिख देते हैं अंदर जाना मना है, डिस्टर्ब ना करो। उसके बहन भाई पूछे, मामा क्यों? आपकी बहन पढ़ रही है, उसका कीमती वक्त है, 2000 रुपये लेकर ट्यूटर घर में आकर पढ़ाकर जाता है, उनको डिस्टर्ब ना करो। अब ये ट्यूटर टीचर बन के घर में आता है और दामाद बन के घर से निकल जाता है। ये तन्हाई के अंदर जवान लड़का, जवान लड़की आपके जेरे साया इकट्ठे हो रहे हैं, आप जाते हुए इस खबीस बेगैरत दयूस को पैसे भी देते हो कि ठीक है तूने तन्हाई में हमारी बेटी के साथ गपशप की है, 2-2.5 घंटे तूने हमारे लिए खर्च किया है, तो ये लो उसके पैसे और आप जाओ। तन्हाई के अंदर इंग्लिश पढ़ाने के लिए या केमिस्ट्री पढ़ाने के लिए आपने अपनी बेटी और उसके ट्यूटर को, उसके टीचर को, जवान लड़के और लड़की को एक कमरा देकर दरवाजे को लॉक कर दिया है, कोई इनको तंग ना करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जहां गैर मर्द और गैर औरत इकट्ठी होती हैं उनका तीसरा शैतान होता है। बेगैरती की कैफियत इससे बहुत ज्यादा बढ़ गई है। ये तो एक लड़की है जो अपने टीचर के साथ कुछ पढ़ने के लिए बैठी है और वहां पर जो बेहयाई और बदकारी के दरवाजे खुलते हैं सो खुलते हैं। शादी होती है, लड़की पूरी दुल्हन बनी हुई, जेवर में सजी हुई, बेहतरीन लिबास अपने खाविंद के लिए, शादी का लिबास सुर्ख जोड़ा पहना हुआ, और अभी इसका चेहरा खाविंद ने नहीं देखा, इसका चेहरा अभी खाविंद ने नहीं देखा। खाविंद से पहले इस बनी बनाई दुल्हन, सजी सजाई दुल्हन को आकर कौन देखता है? मूवी मेकर देखता या नहीं देखता? खामिद ने नहीं देखा। वो रुखसती के बाद अपने घर ले जाएगा 4-5 किलोमीटर के फासले पर या 50 किलोमीटर के फासले पर, तो उस खामिद से पहले ये बदमाश, ये खबीस, ये दयूस, ये बेगैरत
वो बदमाश जो अपने कैमरे को लेकर आ जाता है, लड़की बैठी है, दुल्हन बनी हुई है और वो उसकी मूवी बना रहा है, पीछे इंग्लिश फिल्म का या इंडियन फिल्म का कोई गाना डाल रहा है, वो साइन कर रही है निकाह फार्म पे और पीछे ये आकर उसके साथ गाने उसके पूरे जिस्म के एक एक अंग की मूवी बना रहा है, और बेगैरत बाप बेगैरत भाई दयूस खामिन इस बदमाश को पैसे देकर लेकर आता है, इसकी पेमेंट करके लाता है, इसको लाने ले जाने की गाड़ी फराहम करता है और वो आकर तन्हाई के अंदर दुल्हन के साथ उसके कमरे में बैठ के उसकी पूरी मूवी बनाते हैं। और ये सारा काम करके हम समझते हैं कि हम बड़े रोशन ख्याल हैं, हम बड़े फॉरवर्ड लोग हैं, हमारा माशरा हमारा स्टेटस बहुत ज्यादा हाई है। ये मौलवी ये दीनदार तबका ये दाढ़ियों वाले ये लोगों को मना कर, ये तो पिछले जमाने के लोग हैं, हमने बहुत तरक्की कर ली, हमने तरक्की बेगैरती में की है, हमने तरक्की बेहयाई में की है, हमने तरक्की फहाशत में की है, हमने तरक्की औरियानियत में की है। अगर इस्लाम की तरक्की देखते हो, खामिद बाहर से आता है, अपनी बीवी को घर के दरवाजे पे खड़ा देखता है, नेजा उठाता है इस बीवी के सीने में मारने के लिए कि तू बगैर चादर के बगैर बुरखे के घर के दरवाजे पे क्यों खड़ी है। वो उस सहाबी रसूल से कहती है, एक मिनट ठहर जा, अभी नेजे को मेरे सीने की तरफ ना कर, पहले अंदर मेरे गुरफा नौम का मेरे कमरे का मंजर आके देख ले, अगर मैं गलत हूं तो मुझे बेशक मार देना। वो उसके कमरे में आता है तो उसके बेड पे किसी सांप को बैठा वो देखता है, जिसके डर से वो औरत उठ के बाहर निकलती है। गैरतमंद की कैफियत तो ये है कि वो अपनी बीवी को बेपर्दा बाहर बर्दाश्त नहीं करता। और यहां बेहयाई फुहाशी और यानियत के दरवाजे कैसे खुल चुके हैं कि दुल्हन तैयार है, उस दुल्हन से उसके खामिन से पहले मूवी मेकर की पूरी टीम आती है, तन्हा कमरे में बैठती है और उसके पूरे जिस्म की उसके लिबास की उसकी एक एक हरकत की उसके आंसुओं की उसके साइन करने की मूवी बनाकर ले जाती है। और वो सलाम के हुक्मों को हम किस तरह ठोकर मार देते हैं कि जब भी कोई मर्द किसी औरत के साथ तन्हाई में बैठता है तो उनका तीसरा शैतान होता है। हमारे यहां ये आम बात हो चुकी है, ये वो गुनाह है जिसको जमीर गुनाह तस्लीम नहीं करता, ये वो बेगैरती है जिसको जमीर बेगैरती तस्लीम नहीं करता। गुनाह कर करके हमारा दिल इस बात का आदी हो चुका है। शरीयत इस्लामिया के अंदर इसी तरह गैर महरम औरत से हाथ मिलाने की इजाजत नहीं है, मुसाफिर करने की इजाजत नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इससे बेहतर है तुम में से कोई शख्स किसी ऐसी औरत के सर पे किसी ऐसी औरत को छुए, किसी ऐसी औरत को टच करे, किसी ऐसी औरत के जिस्म को हाथ लगाए जिसको हाथ लगाना शरअन उसके लिए हलाल नहीं है, इससे बेहतर है कि लोहे की सलाई से इसके सर में मार दी जाए, इसको उससे बेहतर है ये लोहे की सलाई अपने सर में मरवा के बर्दाश्त कर ले और किसी गैर औरत को के जिस्म को हाथ ना लगाए। हमारे यहाँ आम रिवाज है, कसन आता है फूफी का बेटा, खाला का बेटा, मामू का बेटा, चचा का बेटा और आकर हमारी बेटियों से हाथ मिलाता है, कजनों से हाथ मिलते हैं। कजनों का मामला और ज्यादा, अब तो जो ज्यादा थोड़े से जिनका स्टेटस और हाई है, जो ज्यादा रोशन ख्याल है, वो बाहर के दौरों पे जाते हैं, अपनी बीवियों को साथ लेकर जाते हैं। अखबारात आपने देखे होंगे, बेगैरती का ये मंजर आपने देखा होगा, ये आदमी है ये दूसरा आदमी है, इसकी बीवी इसके साथ खड़ी है, इसकी बीवी उसके साथ खड़ी है, देखा ये नहीं देखा, मैं झूठ तो नहीं बोल रहा, ये दोनों पे जाने वालों को आपने नहीं देखा इनकी बेगैरतियों का मंजर, बीवी इसकी है उसके साथ खड़ी है, बीवी उसकी है इसके साथ खड़ी है, जैसे जुबान हाल से कह रहे हो मैं बाबा तंग आ गया हूं तू इन खड़ा करते अपनी मिन दे दे। ये बेगैरती नहीं तो और क्या है, ये बेहयाई नहीं तो और क्या है, ये कंजर खाना नहीं तो और क्या है। और अपनी बीवियों का तारुफ करवाया जाता है, डूब के मर जाइए ये इस्लाम से निस्बत करने वाला, अपनी बीवी का गैर मर्द से तारुफ करवाता है, इनसे मिलिए ये हमारी बेगम साहिबा है, इनसे मिलिए ये हमारी बेगम साहिबा है। वो गैर मर्द ये फिक्रा सुन के बड़ा मुस्कुराता हुआ, बेगैरती की मुस्कुराहट मुंह पे लेकर क्या कहता है, आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई हमें, पराई नाल मिलके खुशी होनी और की होना। वो तारुफ करवाता है ये मेरी बीवी है इनसे मिलिए, वो उससे हैंडशेक करती है, हाथ मिलाती है, मुसाफिया करती है और वो बेगैरत उसको कहता है आपसे मिलकर हमें दिली सुकून हुआ, आपसे मिलकर हमें बड़ी खुशी हुई, ये बेगैरती है ये बेहयाई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इससे बेहतर है लोहे की सुलाह किसी इंसान के सर में मार दी जाए, इससे बेहतर है वो किसी औरत के सर पे किसी औरत के जिस्म को टच करने से बेहतर है कि लोहे की चोट को अपने ऊपर बर्दाश्त कर ले। गैर औरतों से हाथ मिलाना, गैर औरतों से मिलना, गैर औरतों के जिस्मों से टच होना, ये हमारे हर अजी आप बड़ी सख्ती करते हैं, ये तो इनकी बहन है, ये बचपन से इकट्ठे खेले हैं, हम इकट्ठी जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहे, हम इकट्ठे रहे, ये चचा की बेटी, ये तो बहन भाई हैं, ये बहन भाइयों की तरह परवान चढ़े हैं। जिसको तू बहन भाई कह रहा है उसको मोहम्मद का दीन बहन भाई नहीं कहता, जिसको तू इनके बचपन का साथी कहता है, इस्लाम बलूगत के बाद इनके रिश्तों को आप इसके अंदर ना महरम रिश्ते
करार देता है, तुम इसको भाई कहते रहो, बहन कहते रहो। इस्लाम बहन भाई उसी को कहता है जो एक माँ एक बाप का जाया है, या रवायत के रिश्ते हैं या खून के रिश्ते हैं, कजन फूफी की बेटी, खाला की बेटी, या आप इसको हजार दफा बहन कहो, ये बहन नहीं है, ये आपके लिए नामहरम रिश्ता है। औरत का खुशबू लगाकर गैर मर्दों के पास से गुजरना इस्लाम इसको हराम करार देता है, क्योंकि ये बेगैरती बेहयाई फुहाशी का दरवाजा खोलती है। मुस्नद अहमद में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहां पर तमाम हदीसें हम आपको तमाम बातें इमामुल अंबिया इमाम आदम कायद आदम मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुना रहे। कहीं कोई सुनने वाला ये ना कहे कि आप सख्ती कर रहे हैं, आप जज्बात में बोल रहे हैं, आप तो वैसे ही फतवे लगा रहे हैं। मैंने ये तमाम मसले किसी मौलवी के फतवे से नहीं सुनाए, किसी शेख का फतवा जिक्र नहीं किया, यहां पर हदीस रसूल है, हदीस मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जो औरत खुशबू लगाए और फिर किसी कौम के पास से गुजरे, खुशबू लगाए फिर किसी कौम के पास से गुजरे और उसकी खुशबू ना महरम मर्दों तक पहुंचे, ना महरम नाक उस औरत की खुशबू को सूंघे, फतवा सुनिए इमाम कायनात का, इमाम आदम का, इमाम अंबिया का, मोहम्मद रसूलुल्लाह का। अल्लाह के नबी उस औरत के बारे में क्या कह रहे हैं जो खुशबू लगा के अपने घर से निकलती है, गैर मर्द औरतों गैर मर्दों के पास से गुजरती है, उनकी उसकी खुशबू उन गैर मर्दों के नाकों में पहुंचती है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, फहिया ज़ानियतुन ज़ानियतुन ज़ानिया, ये बदकार है बदकार है बदकार है। अपनी बीवियों को तैयार करवा के शॉपिंग के लिए पांडा मार्केट में भेजने वालों, इतवार बाजारों में भेजने वालों, उनको शादी हॉल में फंक्शन अटेंड करने के लिए भेजने वालों, और ये बोधी दलील देने वालों के मौलाना हमारी बीवी ठीक है, हमारी बीवी पार्टी अटेंड करने के लिए शादी हॉल में जाती है, लेकिन वो परफ्यूम नहीं लगाती, क्या वो मेकअप करके नहीं जाती, क्या फेस पाउडर उसके चेहरे पर नहीं लगा होता, आई लाइनर लिप लाइनर आई शेड, ये तमाम चीजें वो इस्तेमाल नहीं करती, और क्या इन तमाम चीजों में खुशबू नहीं है? खुशबू का तो मैदान है, बॉडी परफ्यूम अलग है, हेयर परफ्यूम अलग है, एटम जितने हैं मेकअप के सारे खुशबुओं में भरे हुए हैं। और तेरी बीवी है, तू नमाजी है, तू हाजी है, तू जिहादी है, तू मुजाहिद है, तू दाढ़ी वाला है, तू नेक है, तू सदका खैरात करने वाला है, लेकिन बीवी तेरी चूड़ियां पहनकर जेवर पहनकर मेकअप करके शादी हॉल में जा रही है, गैर मर्दों के पास से गुजरती है। अरे गुजरती ही कहां है, शादी हॉल के अंदर खाना सर्व करने वाले गैर मर्द हैं, बेरे आकर उनके सामने खाना रखते हैं, दयूस अपनी बीवी को गैर मर्दों के सामने छोड़ देता है, वो उससे डिमांड करती है, वो सालन खत्म होने पे ट्रे लाके उसके सामने रखता है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो औरत खुशबू लगा के घर से निकलती है गैर महरम मर्दों तक उसकी खुशबू पहुंचती है, फहिया ज़ानियतुन ज़ानियतुन ज़ानिया, ये बदकार है बदकार है बदकार है। अल्लाह के लिए अपने घरों को बदलो, अल्लाह के लिए अपनी औरतों की इस्लाह करो। औरत को खुशबू लगाना जायज है अपने खामिद के लिए, वो अपने खामिद के लिए बने, उसका सारा जेवर, उसका सारा मेकअप, उसके सारे बेहतरीन कपड़े, उसके बेहतरीन लिबास, उस सब चीजों का हकदार सिर्फ उसका खामिद है। लेकिन अफसोस इस बेगैरती ने हमारे घरों की कैफियत ही बदल दी है। खामिद के लिए जब औरत घर में हो, ये बेचारा थका हारा टूटा भजावा घर आता है, वही वो लहसुन की बू, चटनी की बू, अदरक की बू, प्याज की बू किचन के उसी गंदे मंदे कपड़ों में इसके पास आ जाती है, जिसके लिए सब कुछ करना है। और अगर ये बीवी से कहे आज आपकी डिनर पार्टी है फला फैमिली के घर, और ये इतला उसको आधा घंटा पहले दे दे, वो तैयार होगी या इससे लड़ाई करेगी? आधे घंटे में मैं कैसे तैयारी कर सकती हूँ, आप भी कमाल करते हैं, मुझे कम से कम डेढ़ घंटा पहले तो बताया होता, मैंने तैयार होना है, मैंने कपड़ों के साथ मैचिंग ज्वेलरी पहननी है, सूट की मैचिंग की मैंने शूज पहनने हैं, मैंने फला तैयारी, अब आधे घंटे में क्या करूं? ये मिस्कीन जो महीना महीना अपनी बीवी के चेहरे पर कोई रंगत नहीं देखता, कोई खुशबुएं नहीं देखता, अच्छा लिबास नहीं देखता, वही गंदे मंदे कपड़ों में घर में घूमती है, जब ये पार्टी अटेंड करने के लिए निकलती है, तैयार होके घर से निकलती है, बंदा भी चार दफा उसको देखता है, मेरे वाली है, कोई और तो नहीं आ गई, ये तब्दील तो नहीं होगी, मैंने तो इसको कभी इस शक्ल में नहीं देखा, सारी जीनत सारी खुशबुएं सारा मेकअप सारी ज्वेलरी सारे सेट इसको तब याद आते हैं जब जाकर औरतों में फख्र करना हो, जब औरतों में पेश होना हो, जब औरतों के अंदर अपने आप को ऊंचा दिखाना हो, जब उनके लिए सब कुछ याद आ जाता है। और खामिद जो इसकी इज्जत है, खामिद जो इसकी जन्नत है, खामिद जो इसकी जहन्नम है, जिसकी तरह से जन्नत मिलने वाली है या जिसकी नाफरमानी से जहन्नम मिलने वाली है, उस मिस्कीन का कोई हक नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लम फरमाते हैं, मुस्नद अहमद में है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो औरत खुशबू लगाए, जो औरत खुशबू लगाए फिर मस्जिद में जाए,
इचवार बाजार की बात नहीं, पांडा मार्केट की बात नहीं, शादी हॉल की बात नहीं, फंक्शन अटेंड करने की बात नहीं, यहां मस्जिद की बात है, बैतुल्लाह की बात है, अल्लाह के घर की बात है। फरमाया जो औरत खुशबू लगाए मस्जिद में जाए इस हाल में कि उसके जिस्म से खुशबू आ रही हो, उसकी नमाज कबूल नहीं होती। खुशबूएं लगाकर गैरों के घरों में जाने वालियों, खुशबू लगा के शॉपिंग करने वालियों, मेकअप करके शादी हॉल में जाने वालियों, मोहम्मद करीम की बात, जैदी की बात नहीं, सैयद साहब की बात नहीं, शाह साहब की बात नहीं, मौलवी शेख की बात नहीं, इमामुल अंबिया की बात है, जिसका तुमने कलमा पढ़ा है, जिसका तुम कलमा पढ़ के इस्लाम के दायरे में दाखिल हुई हो। मोहम्मद करीम फरमा रहे हैं जो औरत खुशबू लगा के मस्जिद में जाती है नमाज पढ़ने के लिए, उसकी नमाज उस वक्त तक कबूल नहीं होती जब तक वो गुस्ले जनाबत की तरह गुसल ना कर ले। जैसे फर्जी गुसल है जनाबत का गुसल है, अगर वो जनाबत के गुसल की तरह गुसल करती है फिर उसकी नमाज कबूल होती है, अगर वो गुसले जनाबत की तरह गुसल नहीं करती तो उसकी नमाज कबूल नहीं होती। औरत का महरम के बगैर सफर करना जायज नहीं है। इस्लाम बेहयाई और फुहाशी के रास्तों को कैसे रोक रहा है, बुखारी और मुस्लिम में है। अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया कोई औरत सफर ना करे इल्ला माअज़ी महरम, सिवाय इसके कि उसके साथ कोई महरम रिश्तेदार हो। साहिल खड़ा होकर कहता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपना नाम आपके साथ जिहाद पे जाने के लिए गज़वे में लिखवाया है इस हाल में कि मेरी बीवी हज के लिए जा रही है, मैं जिहाद फी सबीलिल्लाह में जा रहा हूँ, बेगम साहिबा हज करने के लिए जा रही है, रसूल करीम अलैहि सलातु वस्सलाम उसके जिहाद के सफर को कैंसिल करने का हुक्म देते हुए फरमाते हैं जिहाद का इरादा खत्म कर दो, तरक कर दो, अपनी बीवी के साथ जाओ, उसको हज करा कर लाओ। हज का सफर कितना मुबारक सफर है, हज का सफर कितना अजीम सफर है, इस सफर के अंदर भी औरत का बगैर महरम के हज पे जाना जायज नहीं है, गैर महरम औरत की तरफ कसदन देखना जायज नहीं है। कुरान हकीम में मालिक फरमाता है कुल लिल मोमिनीना, कहो अहले ईमान को यगुद्दु मिन अबसारिहिम, अपनी आंखों को झुका कर रखे, अपनी आंखों को नीचा रखे, वयहफुजू फुरूजहुम, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, ज़ालिका अज़का लहुम, ये उनके लिए ज्यादा बेहतर है, ये उनके लिए उनकी तहारत के लिए उनकी पाकिजगी के लिए बेहतर है। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा यस्मऊन, और अल्लाह जानता है जो कुछ तुम करते हो। हाँ अगर कोई शादी करने का इरादा रखता है तो अपनी मंगेतर को एक नजर, अपनी मंगेतर को एक नजर देख सकता है। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम ने अपने एक सहाबी से कहा उसकी शादी की खबर सुनकर कि तू अपनी मंगेतर को एक नजर देख ले, एक नजर देख ले, ये तेरे लिए तुम्हारी आइंदा जिंदगी के लिए ज्यादा बेहतर है, और ये दलील है कि चेहरे का पर्दा करना जरूरी है। एक नजर देखना दलील है कि चेहरे का पर्दा है, शरीयत चेहरा छुपाने का हुक्म देती है। क्यों? अगर चेहरा खुला होता, अगर चेहरा नंगा होता तो एक नजर देखने का क्या मतलब, वो तो कहीं भी उसको देख सकता है। जो मंगेतर को हुक्म दिया गया जाओ एक नजर उसको देखो, इसका मतलब है मोमिना औरत का चेहरा छुपा हुआ रहता है, ढका हुआ रहता है, वो सिर्फ अपने मंगेतर के लिए एक लम्हे के लिए अपने चेहरे को नंगा करके अपने मंगेतर को चेहरा दिखा सकती है। जिस तरह औरतों पर नजर डालना गैर महरम ना महरम औरतों पे जायज नहीं, इसी तरह उन लड़कों की तरफ देखना जिनके चेहरे पे दाढ़ी मूछ नहीं आई, अमृत बच्चे हैं, जिनके चेहरे के ऊपर खूबसूरती और मासूमियत है, दाढ़ी और मूछ नहीं है, उनकी तरफ देखना भी जायज नहीं है। यहां याद रखिए उन सूफिया की बकवासात को जिन्होंने लड़कों के साथ इश्क मशूकी करना, औरतों के चेहरों को देखना दीन का हिस्सा, इश्क मजाजी को इश्क खुदाई का हिस्सा समझते हैं। इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की, इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की उलमाए देवबंद के बहुत बड़े आलिम है, अपनी किताब शमाइम इमदादिया में लिखते हैं कि औरत का नजारा करना, औरत को देखना, औरत के चेहरे की तरफ देखना हकीकत में अल्लाह को देखना है। औरत मर्द का मजर है, मर्द अल्लाह का मदर है, लिहाजा औरत अल्लाह की मदर हुई, तो औरत को देखना हक ताला को देखने के बराबर है, मुशाहदा करना चाहिए। इस्लाम इस बेहयाई और फुहाशी के रास्ते में रुकावट खड़ी करता है। मर्द मर्द की शर्मगाह ना देखे, औरत औरत की शर्मगाह ना देखे, मर्द मर्द की शर्मगाह ना देखे, औरत औरत की शर्मगाह ना देखे, मर्द नंगे मर्द को ना देखे, औरत नंगी औरत को ना देखे। याद कर लीजिए अगर ये बेहयाई की कामों को, इन बेहयाई के रास्तों को अपने घर से आप नहीं निकालते, ये घर के अंदर राइज रहते हैं, तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस पे गौर कीजिए जो मुस्नद अहमद में है, इब्ने उमर इसको रिवायत करते हैं, अल्लाह के नबी ने फरमाया सलासतुन कद हरमल्लाहु अलैहिमुल जन्ना, तीन वो बदनसीब हैं जिन पे अल्लाह की जन्नत हराम है, मुदमिनुल खम्र हमेशा शराब पीने वाला, वल आकुलिल वालिदैन
والدین کا نافرمان، والدیوث اور بےغیرت دیوث، الذی یقر فی اہلہ الخبز، جو اپنے گھر والوں میں اپنی بیوی بچوں میں بے حیائی کو دیکھتا ہے، اپنے گھر والوں میں بےغیرتی کے کام دیکھتا ہے اور پھر برداشت کر جاتا ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا بیٹا کیبل کے اوپر فلم دیکھ رہا ہے، بیٹے کے کمرے میں گندی تصویروں سے پورا کمرہ بھرا ہوا ہے، ڈش انٹینا اس نے لگایا ہوا ہے، گندے چینل وہ دیکھ رہا ہے، اور باپ مسجد کو جا رہا ہے، لمبی ساری داڑھی ہے، سینہ اس کا ڈھپا ہوا ہے داڑھی سے، اور وہ نماز پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، بچہ فلمیں دیکھ رہا ہے، گانے سن رہا ہے، بےغیرتی کے کام کر رہا ہے۔ اب اس مولوی صاحب کو، اس داڑھی والے کو، اس نمازی کو، اس حاجی کو اگر سمجھایا جائے تو جواب پتہ کیا ملتا ہے؟ اولاد جوان ہو گئی جی، کی کر سکنے، ساڑی ماندی کتنے، ہماری نہیں مانتی، جوان ہو گئی بس، اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جب یہ جوان نہیں ہوئی تھی تو تو نے اپنے گھر میں ڈش انٹینا کیوں لگایا تھا؟ جب یہ چھوٹے سے بچے تھے تو وی سی آر گھر میں کیوں لے کر آیا تھا؟ جب یہ معصوم تھے تو نے بے حیائی کے سارے سامان ان کو لا کر کیوں دیے تھے؟ ان کی گندی تربیت کرنے میں تو اصل تیرا کردار ہے نا، تو اپنی بیوی کے لاڈ اٹھاتے ہوئے سعودی عرب سے جاتا، بیگم صاحبہ فون کرتی، حاجی صاحب آنڈے ہو نا، وڈا سارا لیا نہ بھولے جی، اے بھی وڈا سارا لے کے اتلے ہوں، حاجی اللہ بخش، حاجی اللہ بخش صاحب، یہ جو کچھ لے کے جا رہے ہو ابھی تمہارا بچہ دودھ پیتا ہے، ابھی تمہارا بچہ معصوم ہے، جو کچھ اپنے گھر میں اپنی محترمہ کو لگوا کر دے رہے ہو، کل کو تمہارے بچے کو بےغیرت بنانے میں یہ بہت بڑا کردار ہوگا۔ اور یہاں پہ ایک اور بات بھی سمجھا دوں، کچھ لوگ دینی کیسٹیں، دینی سی ڈی اپنے گھروں میں لے جانے کے لیے، دکھانے کے لیے ٹیلی ویژن لے کر جاتے ہیں، سی ڈی پلیئر لے کر جاتے ہیں ان کو دکھانے کے لیے، اس شرط پہ آپ لے جا سکتے ہو، اس شرط پہ آپ لے جا سکتے ہو کہ جب چھٹی کاٹ کے آپ آؤ تو اس سی ڈی پلیئر کو، اس ٹیلی ویژن کو کسی محفوظ ٹھکانے پہ لگا کر آؤ، یا کسی ایسے ذمہ دار کو اس کی چابی دے کر آؤ جو آپ کے بیوی بچوں کو صرف دین کی سیڑھیاں، اسلام کی باتیں بتانے کے لیے، آپ تو وہاں دین کی سیڑھیوں کے لیے لے کر گئے، خود یہاں آگے پیچھے بدماش بازار سے جو مرضی لا کر دیکھتا رہے، تو ثواب دارن کس کے کھاتے میں جائے گا؟ اس کی سکیورٹی کیجئے، اس کا کنٹرول کیجئے، یا دکھا کر اس کو پھر واپس لائیے۔ یہ چیزیں جس کے جو اپنے گھر میں یہ سب کچھ دیکھے اور پھر اس کو نہ روکے، یہ کہہ دے جی اولاد جوان ہوگی ہم کچھ کر نہیں سکتے۔ اچھا اس کو ایک اور مثال سے سمجھتے ہیں، آپ گھر میں آئے، بیٹے نے جوتی اٹھائی آپ کے سر میں ماری، دوسری جوتی اٹھائی ماں کے سر میں ماری، اب ماں باپ دونوں سر نیچے کر کے یہ کہیں گے نا جی جوان ہو گئے، مار لیا تو کیا کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، یہی کہو گے یا اس گھر کو چھوڑ دو گے؟ باپ کو مارا ہے، ماں کو مارا ہے، ماں کی چٹیا پھاڑی ہے، اس چھت کے نیچے یہ رہے گا یا میں رہوں گا، یہی کرتے ہیں نہیں کرتے؟ آپ کی بے عزتی کی جائے، آپ کی بیوی کی بے عزتی کی جائے، آپ کی ساری غیرت جاگ جاتی ہے، اور جب اللہ کے حکموں پر چھریے چلے تو پھر ہم بے غیرت بن جاتے ہیں۔ یہاں پر مجھے ذکر کرنے دیجئے اپنے شیخ، اپنے استاد سید بدیع الدین شاہ راشدی رحمۃ اللہ علیہ کی، اس زندگی کے اس کارنامے کو، اپنی اولاد کو سمجھاتے ہیں جن کے اندر تھوڑے سے گناہ دیکھتے ہیں، کوئی فلم دیکھتا تھا، کوئی داڑھی کٹواتا تھا، کوئی سگریٹ پیتا تھا، ان کو سمجھایا، ایک بار نہیں بار بار سمجھایا، پھر سعید آباد کی مسجد میں ساری جماعت کو اکٹھا کر کے کہا کہ لوگوں میرے ہاتھ سے سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ مسلمان ہوئے، راہ توحید پہ آئے، یہ میرے اپنے بچے ہیں، میں ان کو سمجھا کر تھک گیا ہوں، یہ باز نہیں آتے، قیامت کے دن تم اللہ کے دربار میں گواہی دینا، یہ میرے گھر سے نہیں نکلتے، آج بدیع الدین ان کا گھر چھوڑ کر جا رہا ہے، اس چھت سے نکل گئے جس چھت میں اللہ کی دشمنی کرنے والے رہتے ہوں، حالانکہ وہ کفر اور شرک کرنے والے نہیں، چند گناہ کرنے والے تھے، شیخ نے اس گھر کو چھوڑ دیا، اس چھت کو چھوڑ دیا، آپ کی بے عزتی کی جائے، آپ کی بیوی کی بے عزتی کی جائے، تو کیا اس چھت میں ان بچوں کے ساتھ رہو گے؟ یہ جواب دے کر اپنے دل کو تسلی نہ دو کہ اولاد جوان ہوگی، اگر یہ اللہ کی شریعت کے خلاف چلتے ہیں تو پھر صدیق کے عقیدے کو، صدیق کی غیرت کو اپنے دل میں پیدا کیجیے، جو بیٹے سے کہتی ہے بیٹا خوش قسمت ہے کہ تو میری تلوار کے نیچے ایک مرتبہ نہیں آیا، اور ایک مرتبہ بھی آ جاتا میں تیری گردن کاٹتے ہوئے کبھی نہ سوچتا کہ یہ ابو بکر کا بیٹا ہے، میں صرف یہی سوچتا یہ محمد کا دشمن ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج کے دور میں دیوس کو پہچاننا ہو کہ بے غیرت اور دیوس کون ہے، جس کے بارے میں نبی فرما رہے ہیں جنت میں نہیں جائے گا، تو وہ ہے جس کی بیوی، جس کی بیٹی، جس کی بہن بے پردہ گھر سے نکلتی ہے، غیر مردوں کے ساتھ گپیں ہانکتی ہے، کمرے میں تنہائی میں بیٹھ کے ٹیوٹر کے ساتھ بیٹھتی ہے، بے پردہ ڈرائیور کے ساتھ باہر نکلتی ہے، یہ شادی ہال میں جاتی ہے، یہ گپ شپ مارتی ہے، اس کو کوئی روکنے والا نہیں، تو یاد کر لیجئے یہ دیوس ہے۔
शराब पीना इस्लाम में हराम करार दिया गया है, ये बेहयाई और फहाशी का एक दरवाजा है। मालिक फरमाता है इन्नमल खमरु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमली शैतान फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। यकीनन शराब जुआ गैरुल्लाह के दरबार तीरों के जरिए किस्मत आजमाई, ये पलीद और शैतानी अमल है, इससे बच जाओ ताकि तुम फलाह पा जाओ। शराब से बचने का हुक्म देना शराब की हुर्मत की बहुत बड़ी दलील है। अल्लाह ने शराब को अंसाब के साथ मिलाया जो कुफार के इलाह बुत थे। हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लम फरमाते हैं, हजरत जाबिर से रिवायत है, अल्लाह के नबी ने फरमाया जो शख्स शराब नशा आवर चीज इस्तेमाल करे, शराब इस्तेमाल करे, तो फिर अल्लाह उसको तीनतुल खबाल पिलाएगा। लोगों ने पूछा ये क्या है, सही मुस्लिम की रिवायत है, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया जहन्मियों का पसीना या जहन्मियों का निचोड़। इब्ने अब्बास से रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मम्माचा मुदमिरु खमरिन लकी अल्लाहु वहुवा काबिदी वसन, जो इस हाल में मरा कि हमेशा का शराबी हो, मुस्तकिल शराब नोश हो, ये अल्लाह को इस हाल में मिलेगा जैसे वो बुतों का पुजारी है, बुतों की पुजारी की कैफियत में उठाया जाएगा। आज हमारे दौर में शराब के नाम बदल गए हैं, मुख्तलिफ नामों से तब्दील करके इसको पिया जा रहा है, और अल्लाह के नबी की हदीस पूरी आ रही है जो सही जो मुस्नद अहमद में है, आपने फरमाया मेरी उम्मत के कुछ लोग शराब पियेंगे इसका नाम बदल देंगे, नाम कोई और रखेंगे। सही मुस्लिम में है, अल्लाह के नबी ने फरमाया हर नशा आवर खमर है, कुल्लु मुस्किरिन खमरुन व कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर नशा आवर खमर है और हर नशा आवर हराम चीज है, बस हर वो चीज जो अकल पे असरअंदाज हो, नशा तारी करे इसकी थोड़ी मिकदार हो तब भी हराम है, इसकी ज्यादा मिकदार हो तब भी हराम है। जिसने एक बार शराब पी 40 दिन की नमाज कबूल नहीं होगी, अगर इसी हाल में मर गया तो जहन्नम में दाखिल होगा, अगर तौबा कर ले अल्लाह इसकी तौबा कबूल करेगा। अगर इसने फिर शराब पी और नशा किया तो फिर इसकी 40 दिन की नमाज कबूल नहीं होगी, इसी हाल में तौबा से पहले मर गया तो जहन्नम में जाएगा, तौबा कर ले तो अल्लाह कबूल कर लेगा, तीसरी बार शराब पी तो इसको अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसकी 40 दिन की नमाज कबूल नहीं करेगा, इसी हाल में मर जाए तो जहन्नम में जाएगा, तौबा कर ले तो अल्लाह तौबा कबूल करेगा। अगर फिर ये शराब पीता है तो फिर अल्लाह पर हक है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसको रदगतुल जब खबाल पिलाए। लोगों ने पूछा ये क्या है, तो आपने फरमाया ये जहन्मियों का निचोड़ है, इस शराबी को वो पिलाया जाएगा। इसी तरह गाना बजाना, मौसीकी सुनना, ये सब बेहयाई और बेगैरती के काम हैं, बदमाशी के दराए हैं, इनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह की शरीयत ने मना किया। कुरान हकीम की आयत पे गौर कीजिए वमिनन्नासी मन यश्तरी लहवल हदीस लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाह, और कई लोग खेल तमाशे का सामान खरीदते हैं ताकि अल्लाह की राह से भटकाएं। इब्ने मसूद फरमाते हैं कसम उठाकर कहते हैं कि इस आयत में लहवल हदीस से मुराद गाना बजाना है, सही बुखारी में है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्मत में ऐसे लोग पैदा होंगे जो जिना रेशम शराब म्यूजिक मौसीकी को हलाल ठहराएंगे। आज अदाकार फिल्मों के अंदर मौलवियों के रूप में आके फतवे देते हैं कि गाना सुनना जायज है। अरे तुम्हें क्या पता, गाना तो रूह की गजा है, रूह को सुकून नहीं मिलता गाने के बगैर, गाना सुने बगैर नींद नहीं आती। मैं कहता हूं आपकी बात अल्लाह की कसम सच्ची है, गाना रूह की गजा है। रूहें दो तरह की हैं, एक जन्नत में जाने वाली एक जहन्नम में जाने वाली, एक खबीस रूह है एक पाक रूह है। पाक रूह की गजा अल्लाह का कुरान है, खबीस रूह की गजा गाना है। गाना रूह की गजा है, लेकिन वो रूह जो खबीस है, वो रूह जो निफाक के अंदर मुब्तला हो चुकी है, मोमिन की रूह अल्लाह के कुरान को सुनकर राजी होती है। तिर्मिज़ी में है रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, हजरत अनस से रिवायत है, इस उम्मत में जमीन में धंसने पत्थर बरसने शक्लें बिगड़ने का आदाब होगा, और ये उस वक्त होगा जब शराब पी जाएगी, नाचने गाने वाली औरतें रखी जाएंगी, मौसीकी और म्यूजिक बजाया जाएगा, एक एक घर में केबल के जरिए 150 चैनल 50-50 चैनल 100-100 चैनल चलते हैं जो सारे गाने बेहयाई नाचने वाली नंगी औरतें दिखाते हैं। जब ये काम होगा तो शक्लें बिगड़ेंगी, पत्थर बरसेंगे, जमीन के अंदर धंसेंगे। नहीं यकीन आता तो जाइए ये चंद सालों पहले पाकिस्तान में आने वाले जलजले की कहानियों को पढ़िए। पहाड़ की चोटी पे बस्ती है, पहाड़ फटता है, बस्ती अंदर आती है और ये पहाड़ मिलकर गरक करके रख देता है। क्यों? ये बदमाशी और बेहयाई बेगैरती जब बढ़ती है तो फिर अल्लाह उम्मतों को समझाने के लिए आज़ाब के अंदर मुब्तला करता है। जिसमें गुनाहगार मारा जाए तो वो अपने किए की सजा पाता है, और अगर मोमिन मुवाहिद पाया जाता है तो उसके दर्जात की बुलंदी होगी उसी हाल के अंदर। अब अफसोस सूरत हाल इतनी खतरनाक, जिस मौसीकी की वजह से आसमान से आवाज उतरता है, इस मौसीकी से अल्लाह के घर भी महफूज नहीं रहे। हमारे जवाल के अंदर गाने, हर नई इंडियन पाकिस्तानी फिल्म की टून, उसके गाने, लेटेस्ट गाने आते हैं और दुकानों पे लिखा होता है फलां फिल्म के गाने आ चुके हैं, ये नमाज पढ़ने के लिए अल्लाह अकबर कहता है, इसके जवाल में गाना बजना शुरू हो जाता है, साज बजता है, मौसीकी इसके जवाल से अल्लाह के घर के अंदर बजती है। अगर यही काम कोई हिंदू करे, यही काम कोई ईसाई करे, मस्जिद के अंदर आकर गाने बजाए, तुम उसको जिंदा जाने दोगे?
वो जिंदा बच के मस्जिद से नहीं निकल सकता कि हिंदू ने मस्जिद को नापाक कर दिया, मस्जिद की तोहीन की। यही काम जब मैं और आप करते हैं तो सोचिए क्या हम उस हिंदू के मकाम पे नहीं खड़े। बल्कि अब तो मौलवियों ने बकायदा गानों की धुनों पर रक्स करना शुरू कर दिया। हमारे पास सीडी है ताहिरुल कादरी साहब की, नीचे गाना बज रहा है, बेहतरीन गजब का म्यूजिक है किसी फिल्म का, और नाचने वाले शोबों के अंदर नाच रहे हैं, और ताहिरुल कादरी साहब भी अपने हाथ पे हाथ यूं मार के हाथ से खुशी का इजहार कर रहे, उंगली हिला रहे, लोग डांस कर रहे, नीचे म्यूजिक चल रहा, और वो समझते हैं कि ये भी सवाब का दरिया है, ये बेहयाई का जरिया है, ये बेगैरती का दरिया है। पहले तो मौलवी डांस को जायज करते हैं समा के तौर पर, अब गानों को भी जायज कर दिया है, मौसीकी को भी जायज कर दिया है। औरतों का बारीक और तंग लिबास पहनना ये भी बेहयाई और फुहाशी का एक रास्ता है जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाते हैं। आपने फरमाया दो तरह के वो जहन्नमी जिनको मैंने अभी तक नहीं देखा, एक वो जो जालिम और जाबिर लोग होंगे दुनिया के हुक्मरानों की सूरत में, जिनके हाथ के अंदर बैल की दुमों की तरह के ऐसे होंगे, वो लोगों को मारते होंगे, और एक वो औरतें जो लिबास पहनने के बावजूद नंगी होंगी, तंग लिबास, बारीक लिबास, नेट के कपड़े, ये सारे अपने खामिंद के लिए नहीं बाजार में आने के लिए। लॉन का सूट है, कॉटन का सूट है, और इतना टाइट चूड़ीदार पजामा पहन के लड़की बाहर निकल रही, जिसको देख के दूर से लगता है ये सड़क पे किसी ने 11 लिख दिए। बिल्कुल ऐसे जैसे टांग के साथ रखकर सिलाई चलाई हुई है, मशीन चलाई हुई, इसको पहनने के लिए भी दो बंदे चाहिए, उतारने के लिए भी दो बंदे चाहिए, इतना टाइट पजामा, वो भी लॉन का, वो भी कॉटन का, वो भी नेट का, जिससे जिस्म नजर आता है। रसूलुल्लाह की हदीस सुनिए, आपने फरमाया ये औरतें कौन सी हैं जिनको मैंने अभी तक नहीं देखा, वो कपड़े पहनने के बावजूद नंगी होंगी, अपनी तरफ माइल करने वाली, माइल होने वाली, इनके सर ऐसे होंगे जैसी लंबी गर्दन वाली ऊंटनियों की एक तरफ ढकी हुई, एक तरफ माइल हुई कुहाने होती हैं। वो औरतें जन्नत में दाखिल ना होंगी, जन्नत की खुशबू ना पाएंगी, हालांकि जन्नत की खुशबू इतने फासले से आएगी। अफसोस, घरों में लगे हुए डिश एंटीने ने, घरों में लगे हुए इंटरनेट ने, घरों में गंदी सीडियों ने, फिल्मी अदाकाराओं की तस्वीरों ने हमारी बच्चियों को बर्बाद करके रख दिया। वो बच्चियां जिनके लिए आइडियल कभी फातिमा हुआ करती थी, कभी आयशा हुआ करती थी, कभी खदीजा हुआ करती थी, आज उनके लिए आइडियल फिल्मी अदाकार, इंडिया के अदाकार और पाकिस्तान के अदाकार है। उनका लिबास, उनका ड्रेस, उनकी हमारे घरों के अंदर गालिब है। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमारे घरों को मोहम्मदी घर बनाए, अल्लाह हमारी बच्चियों को नबी की बच्चियों की, नबी की बेटियों की, नबी की बीवियों की सीरत पे चलने की तौफीक अता फरमाए, हमारे घर को मोहम्मदी घर बनाए, यहां से शैतान की हुकूमत खत्म हो, रहमान की हुकूमत गालिब हो। अकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूर रहीम।